ओ नो, ओ नो, ये क्या? इतने सारे जंगली जानवर मेरे मिल्क की ट्रक के ऊपर। ओ नो, ओ नो, ये तो मेरा सारा मिल्क पी जाएंगे। चलो हम किसी की हेल्प लेते हैं, चलो देखते हैं कौन हेल्प करता है। वाओ, ये क्या? ये तो एलिफेंट के ऊपर तो सुपरमैन बैठा है। वाओ, चलो सुपरमैन तुम हमारी हेल्प करो। वाओ, चलो चलो चलो, मारो सुपरमैन, इसको मारो। वाओ, बहुत बढ़िया। वाओ, इसे भी मारो, इसे भी मारो, और मारो और मारो। वाओ, बहुत बढ़िया सुपरमैन। चलो तुम एलिफेंट के ऊपर बैठ जाओ। वेरी नाइस, थैंक यू, तुमने हमारी हेल्प की। वाओ, अरे ये सब क्या? इतने सारे जंगली जानवर तो हमें जंगल में छोड़ना पड़ेगा। चलो देखते हैं कौन। ओहो, ये क्या? ओ नो, ये क्या? मेरे जेसीबी और बकेट को किसने पूरा छोटा कर दिया? ओ नो, चलो हम इसको असेंबल करना पड़ेगा। चलो हम इसको असेंबल करते हैं। चलो चलो चलो। वाओ, देखो हो गया ना? कितना प्यारा जेसीबी हमारा। वेरी नाइस। चलो इस पे हम लोड करेंगे जंगली जानवर को, और ये मेरा जेसीबी जंगल में छोड़ देगा। वाओ, चलो जेसीबी तुम आ जाओ। चलो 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 चलो। वाओ, ये क्या? ये तो आगे जाने वाला रास्ता है। वेरी नाइस। चलो जेसीबी, चलो चलो तुम आगे आ जाओ। चलो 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 चलो, हम जंगली जानवर को लोड करेंगे, तुम इन लोगों को जंगल में छोड़ दो। जाओ जाओ। वेरी नाइस। चलो चलो चलो। वाओ, इसको भी ले लो। चलो इसको भी ले लो। वाओ, और एक है, चलो इसको भी तुम लोड कर दो। चलो चलो चलो। वेरी नाइस। चलो जेसीबी, ये लोगों को जंगल में छोड़ दो। जाओ जाओ जाओ, तुम जाओ, इन लोगों को लेके जाओ जाओ। वाओ, चलो चलो तुम भी जाओ जाओ। चलो तुम भी जाओ तुम्हारी शॉप पे। जाओ जाओ। वेरी नाइस। ओ नो, ओ नो, ये क्या? ये तो क्रेन लग रही है। अरे क्रेन ने तो क्या है? ओ नो, ये क्या? ये तो सुपरमैन की बुलेट बाइक को उठा लिया है। ओ नो, हमें इसकी हेल्प करना पड़ेगी। चलो हम इसको नीचे उतारेंगे, सुपरमैन की बुलेट बाइक को। चलो चलो आराम से उतारो। वाओ, चलो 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 उतारो। चलो वाओ, आराम से आराम से। अरे अरे, रुको रुको रुको, आराम से। वाओ, चलो हम इसको निकालते हैं। वाओ, चलो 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 चलो, तुम निकल जाओ। चलो चलो चलो, धीरे धीरे से धीरे से। अरे बहुत स्पीड क्रेन ने पकड़ लिया है। चलो वाओ, ये तो छूट गई। देखो सुपरमैन की बुलेट बाइक। चलो सुपरमैन किधर है? ये ना सुपरमैन। चलो सुपरमैन तुम आ जाओ तुम्हारी बुलेट बाइक पे। हमने क्रेन से उतार दी तुम्हारी बुलेट बाइक को। चलो चलो तुम बैठे हो। वाओ, अरे तुम तो कितने प्यारे लग रहे हो। चलो ऐसे बैठे रहो। वेरी नाइस। अरे ये क्या? वाह, ये तो कितना प्यारा हाउस है, कितना प्यारा है। ओ नो, ये क्या? ओ नो, ये तो बेबी के ऊपर जंगली जानवर चढ़ गया है। अरे बेबी को किसने उल्टा कर दिया? अरे ये तो जंगली जानवर ने उल्टा कर दिया ऐसा लग रहा है। ओ नो, हमें जंगली जानवर को मारना पड़ेगा और बेबी की हेल्प करना पड़ेगी। चलो देखते हैं हमारी हेल्प कौन करता है। चलो चलो। ओ ये क्या? ये तो क्रेन है। चलो क्रेन तुम मारो जंगली जानवर को। बिशुम, मारो और मारो और मारो और मारो, अजू मारो। ओहो, ये क्या? ये तो बेबी गिर गया। अरे बेबी कोई नहीं कोई नहीं। चलो तुम तुम्हारी चेयर पे बैठे हो आराम से। वाह, अरे वेरी नाइस, तुम तो कितने अच्छे लग रहे हो। अरे ये क्या? ये तो तुम्हारी कैप है। चलो तुम कैप भी पहन लो। वाह, तुम तो कितने ब्यूटीफुल लग रहे हो, बहुत स्मार्ट लग रहे हो। वाह, ओह ये क्या? ओह जंगली जानवर। चलो जंगली जानवर को हम लोड करेंगे। वो ये तो जंगल में जाने वाली छोटी ट्रक है। चलो हम इस पे लोड करते हैं। चलो ट्रक तुम इनको जंगल में छोड़ दो। वाह, वेरी नाइस। ओहो ये क्या? अरे ये तो बेबी की मम्मी भी उल्टे हो गए। अरे मम्मी के पैर क्यों ऊपर? चलो हम इनको सीधा करते हैं। चलो चलो चलो, हम सीधा कर दो इसको। वाह, देखो कितने प्यारे। देखो देखो, बेबी की मम्मी को हमने सीधा कर दिया। अरे तुम बाद में टोपी पहन लेना, ठीक है? वाह, तुम तो बहुत सीधे हो गए। वेरी नाइस। तुम दोनों आराम से बैठो यहाँ पे, ठीक है? ओहो ये क्या? हमारे पास तो टू हेलीकॉप्टर है, एक रेड कलर का एक ब्लू कलर का। चलो हम ब्लू कलर के हेलीकॉप्टर को हवा में उड़ाते हैं। चलो देखते हैं कैसे हवा में उड़ते हैं। वाह, ये तो देखो हवा में उड़ रहा है, कितना प्यारा लग रहा है। देखो देखो देखो। वाह, अरे यहाँ रुको रुको रुको, यहाँ लैंड करो लैंड करो। वाह, रुको रुको रुको। ओहो ये क्या? ओ तीन तीन सुपरमैन क्या कर रहे हैं यहाँ पर? तीनों तीन बैठे हुए। अरे ये तो टोकरी के ऊपर बैठे हुए तीनों तीन। अरे तुम लोग क्या कर रहे हो यहाँ पे बैठे बैठे? चलो तुम लोग नीचे उतर जाओ। चलो तुम यहाँ बैठो। चलो चलो चलो, तुम तीनों को हम नीचे बिठा देंगे। तुम क्या कर रहे थे टोकरी के ऊपर? चलो चलो चलो। अरे रेड सुपरमैन तुम भी आ जाओ। चलो। वाह, चलो देखते हैं क्या है टोकरी के अंदर। चलो चलो चलो, हम खोलते हैं इसको।
वाह, ये तो तुम्हारी सुपर बाइक है। तुम लोग क्या कर रहे थे? वाह, ये ऑरेंज कलर की सुपर बाइक ये तुम्हारी है। ओके, और ये सुपर बाइक तुम्हारी है, जूनियर जमैन की है, ठीक है। और ये व्हाइट कलर की सुपर बाइक तुम्हारी है, रेड वाले सुपरमैन की। वाह, देखो ये ऑरेंज वाली तुम्हारी, ठीक है। ये ब्लू कलर की ये तुम्हारी है सुपर बाइक जूनियर जी की, और ये व्हाइट कलर की तुम्हारी है, ठीक है। तुम लोगों को खेलना है इसे, ठीक है। तुम लेकर चले जाओ। चलो बच्चों, इस वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। चलो चलो, ऐसी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब